तो आप लोग का स्वागत है एक नए वीडियो में। तो यह है मेरे पास देखिए हीरो कंपनी का डेस्टिन 125 सीसी स्कूटी है। और इस स्कूटी में देखिए यहाँ से फ्रंट से काफ़ी ज़्यादा खट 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 का नॉइज आ रहा है। उसके बाद बात कर ले, इस स्कूटी का यहाँ पे हैंडल जो है काफ़ी ज़्यादा जाम हो गया है। देख रहे हैं, हैंडल काफ़ी ज़्यादा जाम हो गया। इसको ढीला किया तो ढाक हो रहा है और टाइट करें तो हैंडल काफ़ी ज़्यादा जाम हो रहा है। तो इसके लेकर इस बाइक का भी हम हैंडल को ओपन करेंगे। तो आप लोग वीडियो में अंत तक मिले, वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं। इसको हैंडल को ओपन करने के बाद हैंडल को ग्रीसिंग करना पड़ेगा, इसका वोल्डेसर चेंज करना पड़ेगा, हैंडल को कैसे ओपन किया जाएगा स्टेप बाय स्टेप बतलाएंगे। तो आप लोग वीडियो में अंत तक मिलेगा, वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा। इससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए वीडियो में देरी नहीं करते, वीडियो करें तो फटाफट से। इसके लिए बाइक का सबसे पहले हम फ्रंट व्हील को ओपन करेंगे। उसके बाद ये जो फाइबर लगा इस फाइबर को ओपन करेंगे। देखिए फ्रंट से इसका हमने जो फ्रंट वाला वाइजर असेंबल था इसको हमने फाइबर को ओपन कर दिया, इस कवर को। उसके जस्ट बाद यहाँ पे फ्रंट व्हील को ओपन कर लिए। सॉकर वाला जो एक ऊपर वाला बोल्ट है, इस बोल्ट को आपको खोल करके फाइनली इसको बाहर निकालना पड़ेगा। एक बोल्ट को ऊपर वाला को आपको बाहर निकाल लेना है और नीचे वाले बोल्ट को आपको ढीला कर देना है। ऊपर वाले बोल्ट को बाहर इसलिए निकालना पड़ेगा क्योंकि सॉकर के अंदर एक थोड़ा कट दिया होगा ताकि सॉकर बाहर न निकल जाए कभी। जस्ट उसके बाद आपको एक बोल्ट ये ढीला भी कर देंगे तो भी यहाँ पे आसानी से सॉकर हमारा जब बाहर निकल जाएगा। फाइनली एक तरफ का सॉकर हमारा बाहर भी निकल गया। देखिए सॉकर में यहीं पे कट दिया रहता है, तो इसीलिए ऊपर वाला बोल्ट को आपको फाइनली ओपन करके बाहर निकालना पड़ेगा, उसके बाद ही सॉकर बाहर निकल पाएगा। तो फ्रेंड देखिए दोनों तरफ का सॉकर हमारा ओपन हो गया। जस्ट उसके बाद यहाँ पे देखिए इसके ऊपर में जो कैप लगा था इस कैप को हम ओपन कर लिए। एक यहाँ पे 8 नंबर का बोल्ट लगा था, उस बोल्ट को हम ओपन कर लिए। फाइबर को थोड़ा पीछे कर दिए। जस्ट हैंडल टी में एक यहाँ पे 14 नंबर का बोल्ट लगा था, उसको हम 14 नंबर का रिंग स्पिनर लेके 14 mm का रिंग स्पिनर लेकर के इस बोल्ट को हमने ओपन कर लिया। और ये हैंडल जो है कुछ इस तरह देखिए फ्लैक्चुएट करे, मूव हो रहा है। इसको हम आहिस्ते से क्या करेंगे, ओपन कर लेंगे ऊपर नीचे करके। इसको आसानी से ओपन कर लेना है, बिल्कुल फुल असेंबल इसका खुल करके बाहर आ जाएगा। तो फ्रेंड देखिए कुछ इस तरह से हमने फ्रंट वाला असेंबल को ओपन कर लिए हैं। अब देखिए यहाँ पे हैंडल वहाँ देखिए इसको मूव करे, खट खट का काफी ज्यादा साउंड आ रहा है। अब क्या करना है, ऊपर वाले आपको बोल्ट को ओपन करना पड़ेगा, जो कि आप एडजस्टर प्लास की मदद से या फिर 32 mm का रिंग स्पिनर लेकर आप इस बोल्ट को आसानी से ओपन कर सकते हैं। जस्ट उसके बाद नीचे वाला बोल्ट को ओपन करके इस बोल्ट में आपको बोल्ट रेसर साथ ही मिलेगा। ये बोल्ट का भी काम करता है और बोल्ट रेसर का भी काम करता है। चलिए फटाफट इसको ओपन करें। तो उसके बाद देखते हैं इसका बोल्ट रेसर खराब हो गया, इसको नॉर्मल ग्रीसिंग करने से काम चल जाएगा। इसको तो ओपन करने के बाद ही पता चलेगा। चलिए अब हम क्या करते हैं, फटाफट से इसको ओपन कर लेते हैं यहाँ से। हम ऊपर वाले नट को आसानी से ओपन कर लेंगे। जस्ट उसके बाद नीचे वाले बोल्ट को हम ओपन करेंगे। एक बोल्ट हमारा ओपन होगा, दूसरे बोल्ट को हम जैसे ओपन करेंगे टी असेंबल जो हमारा खुल करके बाहर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए सभी पार्ट को हमने परफेक्ट ओपन कर लिया। टी हमारा जो है असेंबल ये खुल करके बाहर आ गया। मटर गार्ड ओपन करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। और यहाँ देखिए बोल्डेसर को हमने प्रॉपर अच्छा से क्लीन किया। तो बोल्डेसर टी वाला और ये वाला बोल्डेसर परफेक्ट से, लेकिन ऊपर वाला जिसका बोल्डेसर इसमें थोड़ा थोड़ा करके दाग ही आ गया है। इस पर ग्रीसिंग करेंगे तो कुछ दिन चल सकता है, बट उसके बाद हो सकता है अगर फिर से ढाक होने लगा या फिर हैंडल जाम होगा तो उस टाइम फिर से दोबारा आपको ओपन करके बोल्डेसर रिप्लेस करना पड़ेगा। तो इससे अच्छा है कि दोबारा का चक्कर छोड़िए और फर्स्ट टाइम ही बोल्डेसर रिप्लेस कर दीजिएगा। अगर आप लोग भी बाइक का हैंडल ओपन करवाते हैं, स्कूटी का हैंडल ओपन करवाते हैं, उस टाइम बोल्डेसर खराब है तो रिप्लेस कीजिए, नहीं खराब है उस पर ग्रीसिंग कर दीजिए, कोई भी आवश्यकता नहीं। बट इसका बोल्डेसर जो खराब हो गया, साथ साथ ये बोल्डेसर का भी काम है। इसके ऊपर काफी ज्यादा यहाँ पे दगी लगी क्योंकि हैंडल के अंदर बिल्कुल भी ग्रीस नहीं था, जिसके लिए सूखा ड्राई हुआ है। सूखा पे बाइक जैसे ही चला हुआ है और ढाक पे चला, बोल्डेसर इसका जो कट चुका है, इसके लेकर हैंडल टाइट करते तो जाम हो रहा है, ढीला करते हैं तो ढाक हो रहा है। मैंने इसमें बोल्डेसर का प्रॉब्लम है, तो अभी हम हैंडल बोल्डेसर असेंबल इसका रिप्लेस करेंगे। इसका प्राइस क्या है, पार्ट नंबर क्या, टोटल स्टेप आपको इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिए। घिस दिया है, प्राइस इसका इसलिए घिस दिया है कि पैकिंग है 2021 का, इसको हमने परचेज किया सर्विस सेंटर से। इसका प्राइस लगा है 390 रुपया, जिसका ये पार्ट नंबर हो गया। आप चाहे आपके पास हीरो डेस्टिन है, प्लीजर है, मैस्ट्रो है, तो आप इस पार्ट नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आपको बोल्डेसर मंगवाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पर लिखा प्रोडक्ट बॉल रेसर किट प्लीजर डेस्टिन है, इन सब में एक ही बोल्डेसर फिट होता है, जिसका प्राइस है 390 रुपया। वो 2023 का प्राइस है और ये एमआरपी था 2021 का है, जिसका प्राइस कम था तो इसको घिस करके न्यू एमआरपी जोड़ करके लिया है। सर्विस सेंटर से हमने प्रोडक्ट को परचेज किया। अब चलिए फटाफट से हम वोल्डेसर को सेटिंग कर लेते हैं। कुछ इस तरह से देखिए हमारा वोल्डेसर आ गया, जो कि ये
ऊपर वाला जो नट वाला बोल्डेसर था ये आ गया ऊपर वाला। जस्ट उसके बाद ऊपर ये चेचिस में फिट हो, जो कि कुछ इस तरह से फिट रहेगा। जस्ट उसके बाद ये नीचे से चेचिस में फिट हो जाएगा और ये टी में फिट होगा। तो टी में फिट करने के लिए सबसे पहले आपको टी के नीचे वार्सर देना है। जस्ट उसके बाद बोल्डेसर को इस तरह सेटिंग कर लें। जस्ट उसके बाद ये डस्ट बूट रबर डाल देना है, इस ताकि टी के पास डस्ट नहीं जाएगा नीचे से, इसके लिए रबर दिया रहता है। उसके बाद यहाँ देखिए नेट में गोली दिया है, गोली एक बिखर गया है नेट से, लेकिन इसको हम प्रॉपर सेटिंग कर लेंगे, ग्रीसिंग कर देते हैं। चलिए पहले फटाफट से बोल्डेसर को सेटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए टी में हम सबसे पहले बोल्डेसर को जो सेटिंग करेंगे तो उस टाइम नीचे में हमने एक लकड़ी का गुटका रख दिया ताकि प्रॉपर हाइट आ जाए, इससे होकर मोटर गार्ड इसका ओपन नहीं करना पड़ता। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो पहले वार्सल दिख रहा है इस वार्सल को यहाँ पे रखेंगे। इससे पहले करना आपको 30-32 का रिंग स्पिनर ले लेना है। जस्ट उसको आहिस्ते आहिस्ते इस तरह से दबाव डालना है। लेंगे ये जो एक रबर था, जो डस्ट बूट रबर था, इस रबर को यहाँ पे कुछ इस तरह से हम सेटिंग कर, देखिए रबर को परफेक्ट यहाँ पे सेटिंग कर ले। अब चलिए फटाफट से टी में हम सभी बोल्डेसर को सेटिंग करके इसको ग्रीसिंग करेंगे। तो फ्रेंड देखिए बोल्डेसर सेटिंग करने के लिए हमने स्पेशल टूल्स का यूज कर रहे हैं। यहाँ पे बोल्डेसर सेटिंग करने के लिए स्पेशल टूल्स आता है। ऊपर से हमने नया वाला बोल्डेसर रख दिया, पुराना रख दिया, फिर ऊपर से नट बूस्ट था, बूस्ट को डाल दिया, इसको उल्टा करके सेटिंग किया, क्योंकि नीचे से कुछ इस तरह का था। ये क्या होता, ऊपर ये फाइबर में टच कर जाता है। फिर उसके बाद पुराना बोल्डेसर डाल दे, फिर उसके बाद बूस्ट डाल करके इस बोल्ट को यहाँ पे हम अब क्या करें, ऊपर से उसको आहिस्ते आहिस्ते 30-32 का रिंग स्पिनर लेकर टाइट करेंगे, बोल्डेसर हमारा प्रॉपर स्टार्टिंग हो जाएगा। चलिए इस बोल्ट को यहाँ से हम आहिस्ते आहिस्ते करके टाइट करेंगे। जैसे इसको आहिस्ते आहिस्ते टाइट करेंगे, फुल टाइट होगा, बोल्डेसर हमारा परफेक्ट सेटिंग हो जाएगा। ज्यादा कस के इसको टाइट नहीं करना, नहीं तो बोल्डेसर टूट भी जाएगा, ये चीज आपको ध्यान रखना है। तो फ्रेंड देखिए नीचे वाला बोल्डेसर प्रॉपर सेटिंग हो गया, ऊपर वाला बोल्डेसर प्रॉपर सेटिंग हो गया, और यही वो स्पेशल टूल था जिसके मदद से हमने बोल्डेसर को परफेक्ट सेटिंग किया है। देखिए बोल्डेसर परफेक्ट सेटिंग है। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा ग्रीस डाल देंगे। पहले जब भी आप हैंडल में या बाइक के सर्विस में ग्रीस यूज करते हैं, भाई जेल ग्रीस यूज कीजिए, लोकल ग्रीस का बिल्कुल भी यूज नहीं कीजिए, क्योंकि जेल ग्रीस आपको थोड़ा महंगा पड़ेगा, लोकल ग्रीस काफी सस्ता पड़ता है। देखिए अब उसके बाद ये पतला वाला गोली ऊपर डाल देंगे। जस्ट उसके बाद आपको ग्रीस डाल देना है। लोकल में भी आपको रेड ग्रीस मिल जाएगा, बस जेल ग्रीस का भाई क्वालिटी ही कुछ अलग है। जेल ग्रीस में पानी भी जाएगा तो जंग नहीं लगा बोल्डेसर में या फिर बैरिंग में। 10-10, 20-20 हज़ार किलोमीटर बाइक ड्राइव होने के बाद मेरे पास आता है तो उस टाइम भी ग्रीस जो का त्यों रहता है भाई, जल्दी ग्रीस खत्म नहीं होगा। जब ग्रीस खत्म नहीं होगा तो बोल्डेसर जल्दी खराब नहीं होगा। इसी तरह से हम नीचे वाले बोल्डेसर में भी हम ग्रीस डाल देंगे। काम जब मेरा फाइनली कंप्लीट होगा, और देखिए बाइक का हैंडल जब प्रॉपर ये वर्क भी कर रहा है, देखिए परफेक्ट यहाँ पे देखिए वर्क कर रहा है। अब चलिए जिस तरह से हम ओपन किया उसी तरह से फटाफट से सेटिंग कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखलाएंगे बीच में हैंडल अटक रहा है या नहीं, क्योंकि अभी तो बीच में प्रॉपर हैंडल अटक नहीं रहा, देख रहे हैं प्रॉपर स्मूथनेस वर्क कर रहा है। देखिए हीरो का डेस्टिन स्कूटी था, इसका हैंडल का काम फाइनली हमारा कंप्लीट होगा। अब चलिए थोड़ा पीछे की तरफ हम आपको पुशअप करें। अब देखिए हैंडल जो हमारा प्रॉपर वर्क कर रहा है। अगर आपको भी स्कूटी में हैंडल का प्रॉब्लम आता है, आप तुरंत मैकेनिक के पास जाइए, हैंडल को ओपन करा के जरूर एक बार चेकअप करवाइए। वोल्डेसर खराब है तो वोल्डेसर रिप्लेस कीजिए। अगर वोल्डेसर हमारा प्रॉपर से, तो उसको ग्रीसिंग करके प्रॉपर सेटिंग कीजिए, क्योंकि ये जो स्कूटी है इसमें ग्रीसिंग नहीं होने की वजह से इसका वोल्डेसर की ऐसी की तैसी हो गया था। वोल्डेसर का वैन बच गया था और 390 रुपया क्लाइंट को अभी लॉस लगा, और मैकेनिक कॉस्ट अलग ही लगेगा। अगर आपको हैंडल में थोड़ा बहुत भी प्रॉब्लम आ रहा है, तुरंत आप मैकेनिक से संपर्क कीजिए। अगर आपको स्कूटी या बाइक के रिलेटिव कोई भी प्रॉब्लम है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, वेलकम, जय हिंद।